हेलो फ्रेंड्स, आपको आइए आज हम दर्शन कराते हैं बटुक भैरव बाबा के हरियाली श्रृंगार और हिम श्रृंगार का दर्शन। आइए मिलके हम लोग बटुक भैरव बाबा के हरियाली और हिम श्रृंगार का दर्शन करते हैं। बढ़ते रहे निकलते नहीं बाहर से। देखिए ऊपर देखते हुए बोलिए बात गए आप।